सकते हो गाइस, आपके भाई भुट्टो भाई के घर की रिकंस्ट्रक्शन इस वक्त जारी है। ये देख सकते हो, काम ही काम चल रहा है। सही है ना। ये देखे खैबर का दरवाज़ा, ये देखे हर जगह पे काम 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 काम, वर्क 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 एंड वर्क इस वक्त चल रहा है। अभी इसमें क्या करना है, नियाज से चुना वगैरह भी करना है ना। है रंग रोगन चुना जो भी है, कलर वगैरह भी करने हैं। देखे इसमें शीशे वगैरह चेंज करने हैं, तो बहुत सारे काम इसमें। भुट्टो भाई के घर का नज़ारा आप देखने जा रहे हो एक नई अंदाज में। ओह ओह बुखार।